Hi guys, welcome to our channel. Today I'll be sharing my honest reviews about the products which I personally use. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. So first one is this Nivea Soft Light Moisturizer. It contains vitamin E and it's very light on skin. Like, I'll show you the texture. This is how it looks like. And this is very soft and very absorbable. Like, इसको skin पे लगा के बिल्कुल पता भी नहीं चलता है. It's like you can see it. Too good. So ये normal to dry skin वाले लोगों के लिए best है. बहुत light है. मैंने personally इसको 2 years तक use किया है. आप किसी भी season में कर सकते हो. May it be winter, summer, जैसा भी season हो, it's best. Now moving on to the second one. The second one is this from Vaseline. It's Vaseline Healthy White Lightening with Vitamin B3 and Triple Sunscreen. ये भी बहुत lightweight है. It completely absorbs on your skin. And इसका texture भी बहुत अच्छा है. इसका तो color भी, oh my god, it's too good. It feels so smooth and so light. The next one is this VLCC Natural Sciences Sunscreen. It's SPF 40+, Youth Boost, Sunscreen Gel Cream. It has a gel formula and I'll just apply it on my skin like this. Like, ये मेरी one of the best trustworthy sunscreen है with 40+ SPF. अगर आप college जा रहे हो या कहीं आप ज़्यादा time बाहर रहते हो तो you should definitely try on this. बहुत अच्छी है. So the next one is this Lakme 9to5cc Complexion Care Cream. It's in the color 01 Beige, All-in-One Instant Skin Stylist, SPF 30 PA++. ये Indian skin tones के लिए इतनी perfect है ना, like I can just show it to you. Just apply a little amount of it and see how smoothly it blends into your skin. You can see the difference of hair and hair. गाइज, मैंने पहले ही बताया ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है. ये मेरे पर्सनल केयर के प्रोडक्ट्स हैं जो मैं डेली यूज़ करती हूँ और ये मेरी वन ऑफ द फेवरेट सीसी क्रीम है. इट्स एंड अकॉर्डिंग टू मी इट्स द बेस्ट फॉर इंडियन स्किन टोन्स. सीरियसली, इट गोज परफेक्टली विद इंडियन स्किन टोन्स. नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, वी हैव द सो दिस इज लोटस मेकअप स्टिक एंड इसका तो ट्राई ऑन बनता है. ये बहुत अच्छी है. ये लोटस का पहला प्रोडक्ट था जो मैंने यूज़ किया था, लाइक फाउंडेशन एंड ऑल. So this is how it blends. So the next up we have is this Mousse foundation and this is cushion soft and perfect matte finish. And ye jo aap lagate ho na, it gives you such a matte and cushion finish. Main abhi aapko difference dikhati hu mere dono hands mein. Let me just blend it. Guys, this feels so soft and so cushiony, I can't tell you. You can see the difference in both of my hands. The next up we have is this Dazzler ka perfect primer. Guys, jinke bhi face pe open pores hain ya chote chote jo small pores kind of hote hain jinke face pe wo hain, unko definitely jo hai primer apply karna chahiye kisi bhi foundation ko use karne se pehle. So iska texture maybe aapko na samajh aaye, but let me just apply it. इसका कुछ ऐसा दिखता है ये. This is how it looks. ये बहुत ही soft है. Like पता भी नहीं चलता है कि skin पे कुछ है, but yes, इसका बहुत ज़्यादा effect पड़ता है आपकी skin पे. So you should definitely try this one. This is really perfect. The next up we have this face glow illuminator. This is what to say यार. इसका direct मैं कुछ बोलूँगी नहीं, सीधा try on करूँगी. This is how the formula of this illuminator looks like, and also this is a lightweight liquid illuminator with the shade 06 Face Glow Illuminator. It is, and it's just can you see the difference in both of my hands? Like,
गाइस जो नेक्स्ट पार्ट है वो मेरा फेवरेट है जो कि है लिपस्टिक. सॉरी ये मेरी तरह काफ़ी लोगों का फेवरेट पार्ट होता है. सो मैं अब आपको अपनी पर्सनली जो मैं लिपस्टिक्स प्रेफर करती हूँ यूज़ करती हूँ, वैसे बहुत सारी है बट जो मुझे दी बेस्ट आउट ऑफ ऑल लगती है मेरे भाई इस हॉल में शो की हैं. द फर्स्ट वन इज दिस फ्रॉम लैक्मे फॉर एवर मैट लिक्विड लिप कलर इन द शेड 19 न्यू ट्विस्ट. सो इसका तो कलर तो फैन ही हो गई थी इस कलर की. दिस इज हाउ इट लुक्स और ये किसी भी इंडियन स्किन टोन पे इतना परफेक्टली फिट होता है ना यार, मैं क्या बताऊँ. इसका टेक्सचर देखो कितना अच्छा है और ये कुछ टाइम बाद बिल्कुल अपना मैट लुक ले लेता है, लाइक बिल्कुल मैट हो जाता है. इट लुक्स सो ग्रेट. सो द नेक्स्ट अप वी हैव इज दिस फ्रॉम कलर बार इन द शेड 59 पीच क्रश. गाइस ये बहुत अच्छा कलर है, जिनको पिंक शेड्स अच्छे लगते हैं उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट जाएगा. मैं आपको स्वॉच करके दिखाती हूँ. दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक एंड इसका कुछ ऐसा कलर है एज यू कैन सी. बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर है, मतलब क्रीमी टेक्सचर देता है. इट्स ऑल्सो वन ऑफ माई फेवरेट. आई रेव अबाउट दिस लिपस्टिक एंड इसको कभी कभी मैं ब्लश की तरह भी यूज़ कर लेती हूँ हल्का सा लेके. लाइक इट्स परफेक्ट फॉर एनी इंडियन स्किन टोन लिप्स. एंड द नेक्स्ट वन इज ऑल्सो फ्रॉम कलर बार एंड इट्स इन द शेड क्रीम कप 78 एंड इसका भी कलर जो है बहुत ही अच्छा है. जिनको ब्राउन पीच ब्राउन और ऑरेंज शेड मिक्स अच्छा लगता है उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट आएगा. वाओ गाइस दिस इज हाउ इट लुक्स. ये लैक्मे वाला जो था वो सूख गया है, ऐसा मैट फिनिश देता है. बट नाउ जस्ट लेट्स जस्ट टॉक अबाउट दिस. दिस इज हाउ इट लुक्स. Now let's move on to the other one, which is from Lotus, and it's in the shade Pure Color 615, which is heavenly pink, and इसका texture कुछ ऐसा है. लाइक ये बहुत ही light सा glossy सा color है, as you can see. Pause. The next one is again from Lakme 925 Primer Plus Matte in the shade MB14 Maple Map and इसका कलर कुछ ऐसा है एंड इसका स्वॉच कुछ ऐसा है. ये बिल्कुल मैट फिनिश देता है, लाइक अ लिटिल बिट ऑफ क्रीम विद अ मैट, ऐसा सा लुक है एज इफ किसी ने मॉइस्चराइजर के अंदर लिपस्टिक मिला दी हो, ये कुछ ऐसा लुक देगा. सो द नेक्स्ट अप वी हैव इज फ्रॉम मियॉन इन द शेड 16 दैट इज रेड रेड ब्लेज एंड दिस इज़ ब्राउन चॉकलेट काइंड ऑफ कलर. ये हल्का सा डार्क शेड है, हल्का डार्क नहीं लाइक कॉफ़ी ब्राउन शेड है, काफ़ी डार्क है. सो दिस वन इज़ फॉर डार्क लवर्स एंड द नेक्स्ट वन वी हैव इज़ फ्रॉम किस लिप. ये थोड़ा पिंक टाइप ऑफ कलर है, अगेन जैसे मैंने बताया था जिनको पिंक शेड्स अच्छे लगते हैं उनके लिए है. दिस इज़ हाउ इट लुक्स लाइक एंड इट्स इन द शेड 71 दैट इज़ फैशन कलर बाय किस लिप. इस लिपस्टिक का ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, मैंने पहले भी बताया था लाइक ये बहुत अच्छी लिपस्टिक है यार, यू शुड डेफिनेटली ट्राई ऑन दिस. दिस इज़ द कलर ऑफ इट. लाइक गाइज इजंट इट समथिंग रियली डिफरेंट इन पिंक. So chic, so elegant, so beautiful and pretty color it is. Like bilkul princess vibe hai yaar ye to. The next one is again from Kiss Lip and it's in the shade 79 fashion color. Okay, so bilkul meri finish ho gaya kyunki main isko itna zyada use karti hu but still swatch ke layak to hai. This is the color of this lipstick. Wow, wow, this is so pretty. The next up we have is from again Kiss Lip and it's the blood red color and it's in the shade 74. It's in the shade 74 like as you can see. Like जिनको बिल्कुल pure red blood red color जो होता है ना guys वो वाला color है ये. और इसकी खुशबू भी इतनी like अच्छी है. You can see the color of this. I think I should swatch it here. It's too good yaar, it's too good. Now coming on to the next one up we have is this Glam Girls Lip Flash in the shade 10.
ये बहुत ही लाइक ऑरेंज एंड ब्राउन सॉर्ट ऑफ शेड है, लाइक दिस, दिस इज हाउ इट लुक्स. बहुत अच्छा कलर है, मैट मैट फिनिश देता है ये भी. एंड द नेक्स्ट वन इज़ फ्रॉम कलर बार. ये एक ही लिप ग्लॉस है जो मैं यूज़ करती हूँ एंड आई जस्ट लेव अबाउट दिस. एक ही लिप ग्लॉस है जो मैंने आज तक लाइफ में यूज़ किया है, लाइक यूज़ काफ़ी सारे किए हैं बट इट्स वन ऑफ माई फेवरेट. और दिस इज़ हाउ इट लुक्स, दिस इज़ हाउ इट लुक्स. एंड ये आप किसी भी लिपस्टिक के ऊपर अप्लाई करना चाहते हो आप वो भी कर सकते हो. अगर आपको ऐसी भी लगाना है तो आप ऐसे भी लगा सकते हो. एंड हाय गाइस, शेट यार, हाय गाइस की बोल रही है मैं.